नमस्कार, द टाइपराइटर देख रहे हैं आप और मैं हूं प्रशांत सरीन। जम्मू कश्मीर में लगातार कई बड़े बवाल देखने को मिलते हैं और बवाल की जहां तक बात की जाती है तो हमारे तमाम जितने भी पॉलिटिकल प्रैक्टिशनर्स हैं, सियासतदानों की बात की जाए तो इनकी मनमानी देखने को अक्सर मिलती है। अक्सर हम बीडीसीज डीडीसीज को अपनी मनमानी करते देखते हैं, अपनी गुंडागर्दी भी करते हुए देखते हैं। तमाम पॉलिटिशियंस को भी, जो सत्ताधारी हैं वो भी और जो सत्ता में नहीं है वो भी, उन सबको अपनी मनमानी करते हुए देखते हैं। लेकिन आज मैं आपके सामने एक्सक्लूसिवली एक ऐसा खुलासा करने लगा हूं, एक ऐसे डीडीसी के बारे में जो सेल्फ स्टाइल्ड तरीके से, अपने तरीके से, बहुत ही सेल्फ स्टाइल्ड तरीके से कभी ना कभी कुछ ना कुछ ऐसी हरकत करते हैं जो वो सुर्खियों में आ जाते हैं। आपको मैं खबर जो बताने लगा हूं ये डीडीसी मजालता से जुड़ी है और अमित शर्मा इनका नाम है। मैं बताते हुए बहुत दुख हो रहा है कि इनके खिलाफ आज जो सूत्रों के हवाले से हमें खबर मिली है, बहुत ही पुख्ता खबर है और इन्होंने एक रोड जो है उसकी इनॉग्रेशन की है और सेल्फ स्टाइल्ड तरीके से इनॉग्रेशन की है, जिसकी इनॉग्रेशन जो थी सिर्फ और सिर्फ लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी के द्वारा होनी थी। इट वॉज मेंट टू बी इनॉग्रेटेड बाय लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ जम्मू कश्मीर यूटी। अब सारा मसला शुरू होता है यहां से जब एक रोड जो कि बबोर कथील समेनु रोड अंडर नाबार्द जो थी ये रेडी की गई थी और इट वॉज केप्ट इन द ऑफिशियल लिस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट्स टू बी इनॉग्रेटेड बाय वर्दी एलजी ऑफ द जम्मू कश्मीर यूटी। और इस रोड को उस लिस्ट में शुमार किया गया था, उन लिस्ट में उन तमाम प्रोजेक्ट्स के अंदर जिन प्रोजेक्ट्स को लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा द्वारा इनॉग्रेशन की जानी थी। लेकिन इस शख्स की मनमानी देखिए, इस शख्स की खुददारी देखिए कि ये खुद को लेफ्टिनेंट गवर्नर के बराबर समझते हैं, जो इन्होंने बड़े ही सेल्फ स्टाइल्ड तरीके से अपनी मनमानी के साथ उस रोड की इनॉग्रेशन कर दी। हमारे पास लिंक भी मौजूद है। सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रहा एक वीडियो ऐसा है जिसमें अमित शर्मा जो कि डीडीसी मजालता हैं और इन्हीं के साथ कॉन्ट्रैक्टर एजेंसी और कॉन्ट्रैक्टर हरविंदर सिंह जो हैं वो वहां पर मौजूद हैं उस वीडियो में। और मैं आपको बता दूं कि तमाम जो दो डिपार्टमेंट्स थे, जिसमें से एक पीएचई और दूसरा पीडब्ल्यूडी का डिपार्टमेंट है, इसके तमाम जो बड़े ऑफिशियल्स हैं उनकी कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं थी इस पूरे मामले पर। लेकिन देखा यह गया है कि इन दोनों डिपार्टमेंट्स द्वारा उल्लंघन किया गया है और ये जो डीडीसी मजालता हैं इन्होंने इस पूरे मामले के ऊपर जो है अपनी मनमानी दिखाई और एकदम से ये डेट हमारे पास मौजूद है। इन्होंने जून 16 तारीख को 16 जून को इस रोड की इनॉग्रेशन कर दी और बिना लेफ्टिनेंट गवर्नर को बताए या फिर उनको इनवाइट किए हुए इन्होंने इस रोड को जो है इनॉग्रेट किया है। अब आप देखिए कि किस तरीके की ये कार्रवाई है, किस तरीके का ये शख्स है जिसने सेल्फ स्टाइल्ड तरीके से एक इतने बड़े प्रोजेक्ट की इनॉग्रेशन की और वो भी उस प्रोजेक्ट की जिसकी इनॉग्रेशन सिर्फ और सिर्फ लेफ्टिनेंट गवर्नर द्वारा की जानी थी। अब मेरे पास एक लेटर मौजूद है और ये जो लेटर है ये ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल द्वारा लिखा गया है लेफ्टिनेंट गवर्नर जी को और इस
लेटर में साफ खुलासा किया गया है और इस लेटर के ही जरिए यह भी बताया गया है कि ये जो लेटर है ये यूनियन होम मिनिस्टर तक भी पहुंचाया गया है कि ताकि वो इस मामले में इंटरवीन करे और ये जो हरकत की गई है डीडीसी मजालता द्वारा इसके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और एक एग्जाम्पल सेट किया जाए कि आने वाले वक्त में कोई भी शख्स इस तरीके की हरकत नहीं करेगा। आपको बता दें ये लेटर मैं आपके सामने पढ़ने जा रहा हूं। It is brought to your kind notice that a video is going viral on social media whereby a road from Babor to Kathil Samenu under Nabard in SD Majalta district Udhampur has been inaugurated on 16th 6 2023 यानी कि 16 जून को इनॉग्रेट किया गया है बाय मिस्टर Amit Sharma DDC Majalta in presence of his henchmen and the contractor agency. Also, this is now again that I have been deliberately kept uninformed about the work start in my BDC constituency. More so, this amounts to hampering me to discharge my duties as elected chairman of BDC. आगे इस वीडियो का लिंक भी उन्होंने दिया है और उसके बाद यू आर कॉर्डली रिक्वेस्टेड to take immediately stern action against Department of PWD, Mr. Harvinder Singh, contractor, as well as Mr. Amit Sharma, DDC Majalta for violation of the protocol. ये पूरा जो मामला है ये नाबार्ड के अंदर आया था और 3 टायर पंचायती राज सिस्टम के अंडर इसे जो है प्रिपेयर किया गया था, लेकिन बहुत बड़ा उल्लंघन हुआ है। इट वॉज मेंट टू बी इनॉग्रेटेड ओनली एंड ओनली बाय लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, लेकिन लोगों की मनमानी देखिए, लोग खुद को अपनी गद्दी को इतना ऊंचा समझ लेते हैं कि वो ये भूल जाते हैं कि वो सरकारी नौकर हैं और लोगों की सेवा के लिए आए हैं। इस तरीके की हरकत से क्या साबित करना चाहते हैं डीडीसी मजालता? आज इस वीडियो के माध्यम से मेरा और मेरी टीम का उनसे ये सवाल है, आपकी इस बारे में क्या राय है? जरूर हम सभी तक साझा करें। मुझे दीजिए इजाजत, मैं हूं प्रशांत सरीन, द टाइपराइटर।